गाइस आज मैं एक रिस्क एक्सपेरिमेंट करने वाला हूँ और रिस्क एक्सपेरिमेंट इस तरीके से आज मैं टाइपिंग करूंगा विदाउट लुकिंग एट द कीबोर्ड। तो देखते हैं कि कैसी टाइपिंग होती है। और आज ये है डे 3 ऑफ 30 डेज ऑफ माय टाइपिंग चैलेंज। और अब तक जो भी मैं समझा हूँ कि टाइपिंग अगर मुझे फास्ट करनी है और इम्प्रूव करनी है तो मुझे कीबोर्ड को देखना बंद करना पड़ेगा। कीबोर्ड को जितना देखूंगा उतनी गलतियां होंगी। तो मैं कोशिश करूंगा कि आज कीबोर्ड को बिल्कुल भी नहीं देखूंगा और फोकस करूंगा स्क्रीन पे और देखते हैं मेरी टाइपिंग स्पीड कितनी होती है। और काफी टफ होता है जब भी हम टाइपिंग कर रहे होते हैं, कीबोर्ड को ना देखकर सीधा फोकस करते हैं टाइपिंग पे। तो आज मैं फोकस करूंगा सीधा स्क्रीन पे और देखेंगे टाइपिंग कैसे वर्क कर रही है और कैसी चीज़ें काम कर रही है। चलिए शुरू करते हैं, टाइपिंग टेस्ट ले लेते हैं, फिर देखते हैं मिस्टेक्स कितनी हो रही हैं, सारी चीज़ें कैसे वर्क कर पा रही हैं, क्या हो रहा है। मेन फोकस रहेगा 1 मिनट टेस्ट लेना और देखते हैं आज का टेस्ट हमें कितना सिखाता है। और अभी आप टेस्ट लेने के लिए बिल्कुल रेडी नहीं है, अभी बिगिनर है तो बिल्कुल टेस्ट मत लीजिएगा क्योंकि अभी थोड़ा सा आपको सीखना है। पूरी कीज को समझ जाएंगे तो आप ये टेस्ट ले सकते हैं, राइट। मैं इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि मुझे कीज के बारे में थोड़ा सा पता है। तो स्पीड पे फोकस करेंगे तो अभी देखेंगे STUIDES कंडक्टेड ऑन Alzheimer patients showed that providing dog therapy for 1 hour a day for देखिए हो रही है गलतियाँ बट कीप गोइंग अंटिल यू गेट योर टेस्ट डन, राइट। ऐसे चलते ही जाना है। ये होता क्या है कि जब भी हमें स्पीड पे फोकस करते हैं तब गलतियाँ होती हैं और ये चलते रहेंगे। थेरेपी सच as the use of aquariums was shown to कितना पहुंच रहा है 50 पहुंच गया ये टाइपिंग, इस पर 96 की एक्यूरेसी है। तो ये टाइपिंग टेस्ट भी हमारा कंप्लीट हो गया। देखिए टाइपिंग टेस्ट में आज हमने 50 वर्ड पर मिनट का, कल शायद हमारी 49 समथिंग हुई थी, राइट। ऐसे कुछ था, याद भी नहीं है मुझे। बट आज का डे 3 में हमने 50 वर्ड पर मिनट पहुंचा दी है। आज का टारगेट है कि हम बिल्कुल भी कीबोर्ड को ना देखें और सिर्फ स्क्रीन पे फोकस करें। और स्क्रीन पे जो डिजिटल कीबोर्ड दिख रहा है ना गाइस, उस पे फोकस कीजिए। देखिए अभी वो बोल भी रहा है डिजिटल कीबोर्ड दिख रहा है हमें स्क्रीन पे, उसको दबाइए डी और एंटर दबा के आगे, फिर आगे डी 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 एफ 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 डी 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 एफ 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 डी एफ एफ डी एफ एफ डी डी। ठीक है, इस तरीके 28 पहुंच गई है। और आई को दबाते हैं और एंटर करेंगे, फिर आई को दबाइए, आई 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 के आई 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 के आई के आई आई। ठीक है, इस तरीके से बढ़ते जाइए। फिर डी टी आई डी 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 आई डी डी आई डी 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 आई डी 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 राइट। बढ़ते जाइए। फिर देखिए ई पे, देखिए कैसे दबाना है ई को, वो बोल भी रहा है ई को थोड़ा सा डी के ऊपर वाली की को ई दबाइए, फिर आपका ई आ जाएगा और फिर एंटर दबा दीजिए। फिर ई ई ई ई डी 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 ई ई ई ई डी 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 डी। देखिए कैसे वापस आपको होम रो से ऊपर जाना है, ई को दबाना है, वापस आना है होम रो में डी डी, फिर वापस ऊपर ई ई डी डी ई ई डी डी एफ एफ ई ई। ठीक है, इस तरीके से भी ध्यान देना आपने। स्लो रहेगा कोई इशू नहीं, एक्यूरेसी पे फोकस कीजिए। ई ई ई डी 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 आई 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 के ई ई ई ई आई ई ई आई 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 ई ई आई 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 ई ई ई ई आई आई ई आई ई आई ई ई आई ई आई ई। चलिए आगे चलें। डी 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 ई ई डी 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 ई ई डी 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 ई ई के आई डी
के आई के आई के आई आई के आई आई के आई डी ई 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 डी के आई के डी ई डी के आई के डी ई डी। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ते जाना। नेक्स्ट स्टेप में देखेंगे अगला क्या आ रहा है। देखिए हमारा लेसन भी कंप्लीट होता जा रहा है। फिर जे आई डी के आई डी आर आई डी ई आई डी जे आई डी के आई डी आर आई डी ई आई डी के आर डी के आई आर एफ के आई आर ई के आई डी आर एफ आई ई डी। देखिए 52 चली गई। देखिए कहाँ 31 थी कहाँ 52, ऑटोमेटिकली चेंज होती रहेंगी। टाइपिंग स्पीड पर बिल्कुल भी फोकस ना करें। 100% एक्यूरेसी दे, स्लो दे, बट कोशिश करें 100% देने का है। आर ई डी डी आई डी के आई के आर ई डी एफ आर ई एफ ई डी डी यू के आई आर के एफ ई डी एफ आर ई डी एफ यू आर एफ आर आई ई एफ आर ई डी के 54 चली गई। देखिए ये होता है, बट देखिए अभी परफॉर्मेंस में बिल्कुल फोकस ना करें। अगर मैं आपको स्लो करके भी दिखाऊं तो डी आई आर ई डी यू के ई एफ ई डी एफ ई यू डी एफ आई आर ई एफ आई आर ई डी एफ आर आई ई डी एफ यू आर आई डी आई एफ आई आर के जे यू के ई आर ई डी आर ई एफ आर आई डी आर आई एफ टी आर यू टी। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ते जाना है आपने भी। ठीक है, तो इस तरीके से भी बढ़ते जाएंगे तो आपको चीजें काफी इजी लगने लगेंगी। आप इसको करते हैं, इसको कैसे करेंगे, एफ ई टी स्पेस ई यू के ई आर की स्पेस ई आई के डी आई एफ स्पेस डी ई एफ के आई डी स्पेस के ई डी आई यू आर ई स्पेस यू आर डी। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ेंगे। एफ आई आर ई जे यू आर ई एफ ई यू डी जे यू के ई जे ई डी आई एफ यू जे आई आर यू डी आई ई एफ आर आई ई डी एफ आई आर ई डी आई आर ए के ई डी एफ आर ई डी जे ई आर आई डे जे यू के ई डी डी यू आई के ई आर जे यू आर आई ई डी डी आई आर ई। ठीक है, इस तरीके से आगे बढ़ते जाएंगे।